दरभंगा के रैयाम थाना क्षेत्र के पचारी निवासी एक व्यक्ति ने अलीनगर विधायक मिश्रीलाल यादव के खिलाफ वरीय पुलिस अधीक्षक से मिलकर गुहार लगाई है। आवेदक का कहना है जो मिश्रीलाल यादव उनके ज़मीन पर जबरन कब्जा करने का प्रयास बार बार कर रहे हैं, उनको परेशान किया जा रहा है, उनको चलने नहीं दिया जा रहा है, उनके घर पर पेड़ गिर रहा है जिसको वो काट नहीं रहे हैं, जिससे इन लोगों को हमेशा कठिनाई हो रही है और जान माल के नुकसान होने की आशंका है। वरीय पुलिस अधीक्षक ने जांचोपरांत उचित कार्रवाई का भरोसा दिया। सी ओ के कहै छी तऽ सी ओ भी उल्टा सीधा बतियाबै, आइ काल्हि आइ काल्हि करै है, मज काम नहि डीएम साहब करै के है। ऑर्डर भेल। डीएम साहब के ऑर्डर में जांच भी नहीं भेल काटवाबै। तऽ कहलक कि जे डाली अशोक काटेंगे। मिश्रा जे हम डाली काटेंगे, डीएम साहब के ऑर्डर से हमको डाली काट देंगे, आ अब कहता है नहीं काटेंगे। उल्टा सीधा बात। मतलब अहाँ संगे जे छै से राजनीति कऽ रहल जी है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नेता छियै, मुखिया छियै तऽ सबके लिए ने छियै, कि एक गोरा के लिए छियै? की नाम भेल जहाँ अहाँके? जाइ छथिन तहाँ ओ अपना आदमी सबके लऽ कऽ जाइ छथिन आ हमरा पर केस ओकरा से ओकरा से ओकरा से झूठ से केस करबाबै छथिन। 11 बजे रातिमे, 12 बजे रातिमे दारू पी कऽ आबै छथिन तऽ गाली बकै छथिन। बेटी रोटी करै छथिन तऽ हम असगर, हुनका तऽ डर से कोइ नहि आबैए आ कोइ नहि बाजैए, गवाहो नहि कोइ दैत दै लए तैयारी होइए। महज प्रशासनके फोन करै छी, प्रशासन आबैए तऽ आइ 6 महीनासँ बुझियौ जे हमरा प्रशासन बहुत बचाव केले छथिन। हुनके चलते हम घरो पर सी सी कैमरा लगैली, दोकानो पर लगैली। गरीब आदमी बाबू, 6-6 गो बेटीके बियाह कैली, की नाम 3 गो छी अहाँके? ननदके, 3 गो बेटीके। आब हम बूढ़ आदमी भेली, आब हम जिंदगी भर हम कैसे मुकदमा लड़ब? हम नहि ककरो लिए जानै छी, ने दिए जानै छी। हमर जे जायज है से हमरा जाँच करबा कऽ हमर उचित दऽ दिअ। की नाम छै? सुनू, बोले दू। हमरा जे ओ टाइटल सूट केस करबेलखिन हन तऽ हम ने हमरा जमीन पर नहि करबेलखिन हन, हम तऽ नहि ओकरा गाछ पर टाइटल सूट केलियै हन। हमर जे डल्ली से एल्बेस्टर गिरैया जी सर, फूट गया हैं, चकनाचूर एक हो घर गया। के एल्बेस्टर सकनाचूर हो गेल आ 2 घर के लटकल आ मतलब कोई साथ नहीं दिएला चाहे छै। जब गांव के सर जी एक ही बात बताइए, जब गांव का विधायक होके और उसका बेटा मुखिया होके अगर किसी हम रोते हैं तो बोलता है कि तुम रोते हो, मीडिया को जाकर बयान देते हो। सर तो अगर आपको इतना ही शर्मिंदा लगता है कि मीडिया को जाकर बयान देता है और एसपी और डीएम को मेरे बारे में शिकायत करता है, जनता को पता चलता है, तो सर आप हमको प्रताड़ित करते क्यों हैं? हम आपके पास कोनो नहीं जाते हैं, हम आपके पास जाते हैं लेकिन आप तो गलत नज़र से हमको देखते हैं, धक्का मार के भगाते हैं, गाली बोलते देते हैं, हैं बोलते हैं और जो प्रताड़ित बाप करते बाप हैं। मरेगा तो बेटा फंसेगा, बेटा मरेगा तो बाप जी, फंसेगा, ऐसे ऐसा बोलते बात हैं। बोलता है। शिकायत मांग रहा हूँ कि 2013 में जो ज़मीन का मामला का फैसला हो गया था, खुद किए थे इंसाफ ये मांगे हैं एसपी साहब से कि हमको 2013 में सत्तो तिवारी अशोक मिश्र से ज़मीन का मामला का रास्ता का मामला खड़ा किए, वो मामला को उन्हें फैसला करके 4 बार नापी करवा दिए। उसके बाद फिर 2023 से फिर ये 22 से फिर हमको प्रताड़ित उसी दोनों आदमी से कर रहे हैं, जिसमें कि अंचल से 3 बार नापी हो चुका है, वो लोग करवाया, फिर भी वो झूठा साबित कर करके टाइटल शूट कर दिए। अभी मेरा आम का डाली उस पर गिर गया है, घर गिर गया है, वो भी आवेदन डीएम साहब को एसपी साहब को दिए हैं। अब ये क्या कर रहे हैं? और डीएम साहब का ऑर्डर के बावजूद भी सर जी ये अशोक मिश्रा डीएम साहब का बात नहीं मानते हैं और सीओ साहब सर लापरवाही करते हैं जो बोलने तो एक आदमी को, एक आदमी। सीओ साहब लापरवाही करते हैं, डीएम साहब का आदेश भी नहीं माने। दूसरी बात, 17/8 को हम घर पर थे, पोता पोती को खिला रहे थे, नाश्ता के समय बैठे हुए थे। धीरज यादव अभद्र गाली का, मेरे घर के 2 घर पहले उनका घर है, अभद्र गाली देते हुए कि हमारा टाइटल सूट अशोक मिश्रा के नाम से जो किया है वो हटाओ, दाखिल खारिज मेरा नहीं हो रहा, मेरा दाखिल खारिज करवाओ, और हम जो पेट्रोल पंप के लिए ज़मीन मांग रहे थे वो ज़मीन तुमको देना पड़ेगा, चाहे जिस तरीका दो, 1 करोड़ में दो, 1.5 करोड़ में दो। उसके बाद पत्नी को हमको कह रहा है, झोटा पकड़ के गिरा भी दिया, 1 लात मारा भी, जो अभी कमर से परेशान है। उसके बाद में सर ये इतना बदतमीजी बदतमीजी हमारे साथ किया और बंदूक इसमें रखे हुआ था वहाँ, ये भी बोले कि हम गोली मार देंगे। ठीक है, हम लोग चिल्लाते रह गए। जो हम आपको अभी मेरे मोबाइल में हम आप लोग को मोबाइल से भी भेजेंगे, जो हमको ये ऐसा ये घिनौना घिनौना काम करते। रात को 12-12 बजे हमको पुलिस का बुलाना पड़ता है, 12 बजे रात में गाड़ी देते हैं, 7:30 बजे सुबह में गाड़ी देते हैं, सब जगह आवेदन देता हूँ थाना में। उसके बाद में आपका नाम? 1 मिनट, 22/8 को मिश्रीलाल यादव स्वयं मेरे बच्चे को घेर करके धमकी देना, जब मैं वहाँ पर गया अभद्र गाली का व्यवहार करना, जब हम वहाँ पहुँचे हैं दोनों प्राणी तो हमको कॉलर पकड़ के घुसन से मारे भी हैं, गला में गमछा लगा करके घींचे भी हैं और धमकाए भी हैं, जो करना है करो। अब हमको इंसाफ चाहिए। हम बीजेपी का कार्यकर्ता हैं, बीजेपी तमाम बीजेपी से मतलब ऊंचे स्तर का जितने नेता है ये हमारा फैसला करें, इनका इंसाफ दिलावे। 7 केस करवा दिए हैं, वो कैसे केस हुआ, हम किए वो किए, वो सारे केस का जांच हो, हम गरीब आदमी को उद्धार किया जाए। आपका नाम? मेरा नाम दुर्गानंद तिवारी। पिताजी का नाम? स्वर्गीय राम प्रसाद तिवारी। गाँव? गोसाईटोल पचाड़ी। थाना? रैयाम। जिला? दरभंगा।